ਕਿੰਨੀ ਪਿਆਰੀ ਸੋਹਣੀ ਚੇਨ ਹੈਗੀ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੰਗੀ ਲੱਗੀ ਨਾ? ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ। ਲੇਕਿਨ ਕਿਹਦੇ ਲਈ? ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ। ਵਾਓ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਇੰਨਾ ਮਹਿੰਗਾ ਤੋਹਫਾ? ਹਾਂ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੌਸ ਕੋਲੋਂ ਐਡਵਾਂਸ ਪੇਮੈਂਟ ਲੈ ਕੇ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ। ਬਹੁਤ ਹੀ ਸੋਹਣਾ ਤੋਹਫਾ ਹੈ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀਸਸ, ਔਰ ਥੈਂਕ ਯੂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਕਿ ਇੰਨਾ ਪਿਆਰਾ ਤੋਹਫਾ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਲਈ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹੋ। ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੀ ਅੰਜੂ ਨੂੰ ਗੋਲਡ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਸੰਦ ਹੈ, ਇਸ ਲਈ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੋਲਡ ਤੋਂ ਦੂਜਾ ਗੋਲਡ ਤੋਹਫਾ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਗੋਲਡ ਪਸੰਦ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਹਾਂ, ਆਪਾਂ ਸਾਰਾ ਪੈਸਾ ਇਹਦੇ 'ਚ ਬਰਬਾਦ ਕਿਉਂ ਕਰਨਾ ਹੈ? ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਦਾ ਫਿਊਚਰ ਵੀ ਤਾਂ ਸੋਚਣਾ ਹੈ। ਪਾਪਾ, ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗ ਰਹੇ ਹਾਂ? ਓ ਮੇਰੀ ਪਿਆਰੀ ਕੁੜੀਏ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਸੋਹਣੀ ਲੱਗ ਰਹੀ ਹੈ। ਦੋਸਤੋ, ਜੈ ਮਸੀਹ ਦੀ। ਮੈਂ ਪਾਸਟਰ ਦਿਨੇਸ਼ ਚਾਵਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਮੇਰੀ ਦੌੜ ਦੇ ਚੌਥੇ ਐਪੀਸੋਡ 'ਚ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਦੋਸਤੋ, ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਕਹਾਣੀ ਦੇਖਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਸੁਣਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਬਾਈਬਲ ਦੇ ਲੂਕਾ ਸੁਸਮਾਚਾਰ ਦਾ 10ਵੇਂ ਅਧਿਆਇ ਦੇ 29ਵੇਂ ਵਚਨ 'ਤੇ ਆਧਾਰਿਤ ਹੈ। ਦੋਸਤੋ, ਇਸ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਇੱਕ ਐਸਾ ਸੰਦੇਸ਼ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸਲੀ ਪੜੋਸੀ ਕੌਣ ਹੈ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਐਪੀਸੋਡ ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਦੇਖੋ, ਇਸ ਨੂੰ ਸਮਝੋ। ਇਸ ਐਪੀਸੋਡ ਦੇ ਲਾਸਟ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਾਂਗਾ, ਉਸ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਹੀ ਸਹੀ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ ਹੈ। ਯਿਸੂ ਏ ਸਾਡਾ ਗਡੇਰੀਆ, ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਪੇੜੇ ਆਂ, ਹਰੀ ਚਰਾਈਆਂ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦਾ ਏ। ਅਰੇ ਅੰਜੂ, ਨਾਸ਼ਤਾ ਤਿਆਰ ਹੋਇਆ ਕੀ? ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੀ ਹਾਂ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਹੈ ਚਟਨੀ। ਵਾਓ ਵਾਓ, ਇਹ ਹੈ ਸਾਂਬਰ। ਮੰਮੀ, ਕੀ ਹੋਇਆ ਬੇਟਾ? ਮੇਰਾ ਗਲਾ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ। ਗਲਾ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ? ਸੂਰਜ, ਆ ਛੇਤੀ ਆਓ ਇੱਧਰ। ਇਹ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਕੀ ਹੋਇਆ? ਵੇਖੋ ਨਾ ਕੀ ਹੋਇਆ। ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਨੂੰ। ਮੇਰੇ ਗਲੇ ਵਿੱਚ ਤਕਲੀਫ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਬਾਰ ਬਾਰ ਖਾਂਸੀ ਵੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਕੰਮ ਕਰੋ, ਤੂੰ ਨਾ ਇਹਨੂੰ ਹਸਪਤਾਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾ, ਮੇਰੀ ਨਾ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਹੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਮੀਟਿੰਗ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਜਾਣਾ ਪਊਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ ਮੀਟਿੰਗ 'ਚ ਕਿਉਂਕਿ ਨਾ ਕੁੜੀ ਦੀ ਹੁਣ ਤਬੀਅਤ ਖਰਾਬ ਹੈ ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਣ ਦੀ। ਮੇਰਾ ਸਭ ਬੈਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਅੰਜੂ, ਤੂੰ ਸਮਝਦੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਅੰਜੂ? ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ, ਕੁੜੀ ਦੀ ਤਬੀਅਤ ਇੰਨੀ ਖਰਾਬ ਹੈ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਆਫਿਸ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਛੁੱਟੀ ਲੈ ਲਓ ਨਾ ਤੁਸੀਂ, ਮੇਰਾ ਲੱਖਾਂ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਮੇਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਮੀਟਿੰਗ ਹੈ ਅੱਜ। ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ। ਬੇਟਾ, ਤੁਸੀਂ ਮੰਮੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹਸਪਤਾਲ ਜਾ, ਤੈਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਕਾਲ ਕਰੋ। ਅੱਛਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਜਾਓ, ਕੁਝ ਹੋਏਗਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰਕੇ ਦੱਸਦੀ ਹਾਂ। ਅੰਜੂ, ਜਾ ਰਿਹਾ ਮੈਂ। ਅੱਛਾ ਜੀ। ਮੰਮੀ, ਗਲੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਦਰਦ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਹਸਪੀਟਲ 'ਚ ਆ ਗਏ, ਹੁਣ ਡਾਕਟਰ ਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਡਾਕਟਰ ਜੋਸ਼ਨਾ ਆਏ ਨੇ? ਉਹ ਉੱਥੇ ਨੇ ਕੈਬਿਨ ਵਿੱਚ। ਓਕੇ, ਮੇ ਆਈ ਕਮ ਇਨ ਮੈਮ? ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੋ। ਬਹਿ ਜਾਓ ਬੇਟਾ। ਕੁਝ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਖਾਂਸੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵੀਕ ਲੱਗ ਰਹੀ ਹੈ। ਕਦੋਂ ਤੋਂ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਖਾਂਸੀ? ਹੁਣੇ ਥੋੜੇ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ।
ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਥੋੜੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਘੱਟ ਜਾਏਗਾ ਪਰ ਇਹ ਵੱਧਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਓਕੇ ਬੁਖਾਰ ਹੈ? ਬੁਖਾਰ ਵੀ ਆ ਰਿਹਾ। ਓਕੇ ਭੁੱਖ ਵਗੈਰਾ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਨਾ? ਕੁਝ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਭੁੱਖ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ। ਓਕੇ ਆ ਜਾਓ ਚੈੱਕ ਕਰ ਦਿਆ। एक मिनट बैठो। लंबी सांस ले। टेक डीप ब्रीथ। चंगी तरह सांस ले। लंबी सांस। मेनू एदा लग रहा इनु निमोनिया है। अर्जेंटली होने दे होने एडमिट करना पवेगा। दूजी गल उसनु बहुत इन्वेस्टिगेशन लगेंगे। उनु एक्सरे सिटी स्कैन ब्लड टेस्ट लगेंगे और उस तो बाद आपा तय करेंगे उसका की ट्रीटमेंट होएगा। नहीं ठीक है ना डॉक्टर, जितना जल्दी होएगा उतना चंगा ही है। सिस्टर इस पेशेंट नु आईसीयू बीच एडमिट करो। तुरंत इन्हें नु आपा ब्लड सैंपल और जो मैं लिख के देता है उनु इन्वेस्टिगेशन भेज दो। फोन भी नहीं लग रहा है। सिस्टर अंजू एथे आ जाओ, तोड़ी फाइल आई है। मैडम नू तुसी दिखा दो। मैडम ओथे है। ओके प्लीज कम बैठ जाओ। देखो इन्हां दी रिपोर्ट मैं देख ली है। तोड़ी कुड़ी नू एक ट्यूमर है लंग विच और हार्ट विच भी प्रॉब्लम है, तो अर्जेंटली उसका ऑपरेशन करना पड़ेगा। 4-5 लगदा खर्चा आ सकता है, तो तहनो अर्जेंटली उस पैसे का इंतजाम करना पड़ेगा। जिद्दा भी पैसे का इंतजाम होंदा है अपा आगे दी जो भी ट्रीटमेंट है वो शुरू करांगे। ये भी पता चलाया हार्ट विच थोड़ा होल है उसदे, ते उसदा भी ऑपरेशन करना पवेगा। छेती तो छेती जे उदी जान बचानी है तुहानू छेती पैसे दा इंतजाम करना पवेगा। ते तुसी कर लो पैसे दा इंतजाम, असी जल्दी ट्रीटमेंट शुरू करांगे। हाँ, अच्छा The number you are trying to call is currently not reachable. हेलो। हाँ सूरज। हाँ बोलना की होया। मैं इत्थे हॉस्पिटल चे हूँ और डॉक्टर ने दस्या कि उदे हार्ट विच होल है और दूजी गल उनु ट्यूमर भी है और डॉक्टर ने बोला कि जल्द तो जल्द उदा ऑपरेशन करना पड़ेगा। ओहो तुसी घर जाओ और कबर से जिन्हें भी कहने पाए हैं उन्हें लेके बेच दो और तुरंत बेच के पैसा इकट्ठा करके हॉस्पिटल आ जाओ। ठीक है जल्दी करो। तुसी है ना चिंता ना करो। ओके मैं कितने भी जाके पैसे दा इंतजाम करदा। ओके डॉक्टर नु कहो ऑपरेशन चालू करे, कुछ नहीं होएगा साडी बेटी नु। प्लीज तुसी जल्दी जाओ और पैसों दा अरेंजमेंट जल्दी करके आओ। मैं आ रहा जल्दी, तू जल्दी आ रहा। इना दे ऑपरेशन दी तैयारी हो गई है, जल्दी दे जल्दी ऑपरेशन दी पैसे जमा करवा दो। ऑपरेशन हाँ दी तैयारी हो गई है। ठीक है मेरी बेटी हॉस्पिटल बीच है, बहुत ज्यादा तबीयत खराब है, ऑपरेशन वास्ते 5 लाख दी जरूरत है। ब्रदर दुआनु की दसा, लॉकडाउन दी वजह नाल बिजनेस बड़ा खराब चल रहा है। हुण मैं की दसा तो 5 लाख दा लोन करवाया है, बिजनेस बड़ा लॉस चल रहा है। वैसे भी अगले महीने मेरा लोन पास होने वाला है, मैं तेनु पक्का दूंगा यार प्लीज। ब्रदर सॉरी मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकता। कोई गल नहीं ठीक है।
मैनू माफ करो प्रभु, मैं ये सोना बेच के अपनी बेटी का इलाज करना चाहूंगा। हाँ प्रभु मैं क्षमा करो, मैं ये कीमती जेवर बेच के इलाज कराना चाहूंगा। हाँ मैं माफ कर दो, मैं क्षमा कर दो प्रभु, मेरी मदद करो, मेरी सहायता करो। मैंने पैसे दी सब जरूरत है। अच्छा ले लो जी, सारा कुछ ले लो। अच्छा। और मैंने पैसे दे दो। ठीक है, मैंने पैसे दी सब जरूरत है। ये लाओ जी 5 लाख रुपए। हाँ जी मेहरबानी जी। किदा सूरज जद अपने सारे पैसे ते गहने लैके जा रहा सी, रस्ते विच उन्नू गुंडिया ने लुटिया ते उस दे सारे पैसे ते गहने लैके भज गए। ना सिर्फ लुटिया ते उसनू मार मार के अधमरिया करके सुट गए। ते बड़ी विडंबना असी देखदे हाँ उस दे अपने पड़ोसी ने भी उस दी मदद नहीं कीती, उसनू देखदे ही अनदेखा कर दिता। उस दे खास दोस्त ने भी तकलीफ दे वेले उन्नू पछाणना ना चाहा। अरे ये कौन है? चलो जाके देख रहा। अरे ये बंदे नु कुछ हो गया लगदा। अरे ये केड़ा बंदा, इनू हॉस्पिटल लेके जाना पैना। सीधा हो गया, चल भाई सीधा हो गया, कोई नहीं एकदम। हाँ ठीक है ठीक है, हाँ ठीक है, हाँ चलो चलिए। डॉक्टर साहब डॉक्टर साहब, देखो इनू की होया, एक्सीडेंट होया। अरे जल्दी देखो, बहुत सीरियस है। देखो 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 सूरज सूरज
की हो गया है? कोई तो दसी मेनू सूरज नु की हो गया है? सूरज सूरज अरे अरे तुसी लेटे रहो, तुसी आराम करो आराम करो। हुंड किमें लग रहा है? हुंड मैंने चंगा लग रहा है। डॉक्टर मेरी बेटी चंगी है ना? तुहाडी कुड़ी बिल्कुल चंगी है। उसका ऑपरेशन हो गया है। मैं ये पूछना चाहती हाँ, उस दिन तोड़े नाल की हुआ सी? मैनू याद तो नहीं आ रहा है, लेकिन कुछ मैं रस्ते तो जा रहा सी। मैनू मेरी बेटी नू बचाना सी। गुंडिया ने मेथों पैसे ले और जो मेरी बेटी दे ऑपरेशन वास्ते पैसे चाहिए सी और मैनू बुरी तरह नाल मारिया और मैनू अधमरा करके छट गए। मैनू पता नहीं उस दे बाद की होया और मैं डायरेक्ट इत्थे कभी आया। तहनु एक बंदे ने बचाया है। उस बंदे नु एक्चुअली परमेश्वर द्वारा भेजिया गया होगा, क्योंकि उस बंदे ने तोहड़ी जान बचाई है। विलेसर तोहनु ना लेके आउंदा ते शायद तोहड़ी जान चली जान दी। वो बाहर खड़ा है, मैं उनु अंदर भेज दी हाँ। तुसी ओदे नाल मिल लो और आराम करता है। मैनु मेरी बेटी नाल तोहड़ी बेटी नाल भी मिला दांगे और उस बंदे नाल भी मिल लो जिसने तोहड़ी जान बचाई है। ठीक है, शुक्रिया। यीशु प्रभु की हाल है सूरज भाई? ठीक है ना? हुण तो बड़े वधिया लग रहे हो तुसी। मैं तोहाड़ा दिल नाल धन्यवाद करदा। सच बिच किसी दे लई कोई कुछ करदा नहीं। तुसी मेरे उत्ते बहुत बड़ी मेहरबानी की थी। मैं दिलो तोहाड़ा शुक्रिया अदा करदा। नहीं नहीं नहीं, इदे विच की है, इंसान इंसान दे कम होंदा, बंदा बंदे दे कम होंदा ना। मदद करो एक दूजे दी। मैं भी थोड़ी मदद की थी। प्रभु यीशु मसीह ने सानू यही सिखाया। तुहाडे लई मैं प्रार्थना करदा। थैंक यू जीसस। यीशु दे नाम विच आमीन। थैंक यू प्रभु यीशु। तुसी आप ही दो इन्हां नू धन्यवाद। पैन सूरज तुहाडा पति है? हाँ, सूरज मेरा पति है। मेरी कुड़ी भी ऐसे हॉस्पिटल च एडमिट है। और सूरज वो 4-5 लाख रुपए डॉक्टर ने दसा सी कि ट्रीटमेंट दे लगन गए, इसलिए उन्हें मेरे सारे गहने दुनियारे नू वेच के पैसे कट्ठे किते सी। और वेखो ना की हो गया। तुसी चिंता ना करो, परमेश्वर साडे नाल रहिंदा। मैं प्रार्थना करदा जिन्ने भी तुहाडे पैसे लगदे ने मैं जरूर दे दांगा तुहानू। बिलकुल चिंता ना करो तुसी। 5 लाख होवे भावे ज्यादा हो जान, असी तुहाडी हेल्प करन नू तैयार हां। ठीक है, कोई चिंता करन दी लोड़ नहीं है तुहानू। गॉड ब्लेस यू। सूरज दी बेटी वास्ते ना ऑपरेशन दे पैसे लो। मैं तुहानू रसीद बना के देनी आ। पेशेंट दा नाम की रोशनी है। पेमेंट कित्थे आ? उस दा बिल। ओके, धन्यवाद। किमें लग रहा है बेटा? चंगा लग रहा। सब कुछ ठीक हो गया है, तोड़ा ऑपरेशन भी ठीक हो गया, तो हड़े मम्मी पापा भी आए ने, उन्हनु अंदर भेज देने आ। परमेश्वर दी दया नाल सब ठीक हो गया। तुसी आराम करो, मम्मी पापा अंदर आ जानगे। मम्मी पापा। और किदो चंगा लग रहा है ना? किवे हो बेटा? सच बिच अंजू, परमेश्वर ने साडे जीवन में बहुत अच्छे कम किते ने। मेरी बेटी नू नवा जीवन दित्ता। सच बिच परमेश्वर दा लख लख धन्यवाद। अप्पा अपना जीवन परमेश्वर दे नाल निभावांगे। हां जी, साडा परमेश्वर महान है। ते देखिया तुसी दोस्तों, एक अनजान बंदे ने जिस नू मैं समझदा हां परमेश्वर दा डर सी, ओदी तकलीफ विच उसने ओदी मदद कीती, ओनू हॉस्पिटल लैके गया। मैं तुहानू पुछना चाहुंदा हां, तुहाडी नजर विच उहदा असली पड़ोसी कौन है? जी हां, सच कहा तुसी, जिसने उसकी मदद कीती। हुण यीशु मसीह सिखाना चाहुंदे ने कि सानू भी तकलीफ दे वेले एक दूजे की मदद करनी चाहीदी है। इस एपीसोड विच प्रभु यीशु दा प्यार दिखदा है, तो उस प्यार नू आपां लैके प्यार वंडिए।
प्रभु तुहानू आशीष दे। मैं चाहता हाँ तुसी मेरी दौड़ दे एपीसोड देखते दे रहो, क्योंकि इस तो सानू कुछ ना कुछ सीखण नू मिलता है। अज जो असी सीखिया वह दूजे ना वंडिए। गॉड ब्लैस यू। सलाम। जय मसीह दी।